मैनकाइंड की सबसे अच्छी सिरप मोंटीकोप, जो बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक मानी जाती है, मोंटेलुकास, लिपोसेट्रिजिन, डाइहाइड्रोक्लोराइड सस्पेंस के साथ। ये पीडियाट्रिक होती है। अपने बच्चों में होने वाली किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो, सर्दी हो जाना, छींक आना, नाक बहना, खांसी हो जाना, एलर्जी हो जाना या बच्चों को घमौरियाँ निकल जाना, ये कई चीज़ों में ये मल्टीपर्पज़ ये काम करता है। मैनकाइंड का सबसे अच्छा ये एंटीबायोटिक माना जाता है। किसी भी मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से ये मिल जाता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक देखा नहीं गया है। बहुत अच्छा सिरप है। बाकी अधिक जानकारी के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिल सकते हैं। धन्यवाद।